दोस्तों ये है IFB 8 केजीज़ का फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन और ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया हुआ है। अब ये ही वॉशिंग मशीन क्यों? वो इसलिए क्योंकि ये बिगर और टॉलर है। इसका मतलब ये है कि अगर आप इस वॉशिंग मशीन को दूसरे वॉशिंग मशीन्स के साथ में कंपेयर करें इसी प्राइस सेगमेंट में, तो आपको इस वॉशिंग मशीन में बहुत कुछ ज़्यादा मिलने वाला है। ये 53 लीटर्स कैपेसिटी के साथ में आता है। डेफिनेटली एक बहुत बड़ा एडवांटेज है अगर आप इसे दूसरे वॉशिंग मशीन्स के साथ में कंपेयर करें तो। इसमें बड़े पल्सेटर का उपयोग किया गया है जिससे इसे ज़्यादा क्लीनिंग पावर मिलता है। इसमें एक बड़े और एडवांस किस्म के लिंट फिल्टर का उपयोग किया गया है और ये खास इंडियन कस्टमर्स के लिए बनाया हुआ है। इससे आपको बढ़िया क्लीनिंग परफॉर्मेंस मिलता है। और दोस्तों ये जो वॉशिंग मशीन है ये 5 स्टार रेटेड है, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा पावर एफिशिएंट है। दोस्तों ये है IFB सेनेटर 8 केजीज़ फ्रंट लोड फुली ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन। तो ये पैसा वसूल प्रोडक्ट है और इसमें आपको सब कुछ ज़्यादा ही मिलता है, चाहे वो साइज़ हो, वॉशिंग कैपेसिटी हो, परफॉर्मेंस हो। और दोस्तों जब वारंटी की बात आती है तो वो भी आपको ज़्यादा ही मिलता है। ये 4 साल की सुपर वारंटी के साथ में आता है। इस वॉशिंग मशीन में आपको बहुत ज़्यादा फीचर्स मिलेंगे, लेकिन जब प्राइसिंग की बात आती है तो वो इतना ज़्यादा नहीं है। इसकी कीमत है 34,999 रुपीज़ और ये फ्लिपकार्ट पर अवेलेबल है। जो फीचर्स है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिए और देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ गोगी और ये जो IFB का वॉशिंग मशीन है ये अलग अलग कैपेसिटीज़ में अवेलेबल है, 6 केजीज़, 8 केजीज़। और मैंने ये जो 8 केजीज़ लिया हुआ है ये इसलिए क्योंकि 8 केजीज़ में आप ज़्यादा कपड़े धो पाएंगे एक ही साइकिल में। इसका मतलब ये है कि कम समय में आप ज़्यादा कपड़े धो पाएंगे और जो पावर है वो भी ज़्यादा यूज़ नहीं होने वाला है। चलिए अब मैं आपको इस वॉशिंग मशीन में जो खास फीचर्स हैं उनके बारे में बता देता हूँ। सबसे पहले तो बात करते हैं एक्वा एनर्जी की। ये जो IFB वॉशिंग मशीन है इसमें एक स्पेशल टाइप का फिल्टर दिया हुआ है जो डिटर्जेंट्स को एक प्रिसाइज मैनर में डिज़ोल्व करता है। इससे जितना चाहिए उतना डिटर्जेंट उपयोग होता है और जो कपड़े हैं वो काफ़ी क्लीन आ जाते हैं। दूसरा फीचर है फ्लोटिंग बॉल वॉल टेक्नोलॉजी। वॉशिंग मशीन में अक्सर जो पानी है उसे ड्रेन किया जाता है, फिर से नया पानी भरा जाता है, तो उस दौरान दूसरे मशीन्स में जो डिटर्जेंट है वो भी पानी के साथ में ड्रेन आउट हो जाते हैं और फिर से जो डिटर्जेंट है ट्रे में उसका फिर से उपयोग किया जाता है। लेकिन यहाँ पर ऐसा है कि ये जो बॉल टेक्नोलॉजी है ये डिटर्जेंट्स को रोक के रखता है, तो पानी तो ड्रेन हो जाता है लेकिन डिटर्जेंट ड्रेन नहीं होता है, वो रीयूज़ हो जाता है। इस टेक्नोलॉजी से डिटर्जेंट का मैक्सिमम तरीके से उपयोग होता है, वेस्टेज भी कम होता है। इसमें एक और फीचर है क्रेडल वॉश और ये खास करके डेलिकेट क्लॉथ के लिए बनाया हुआ है। तो अगर आप किसी प्रकार के डेलिकेट फैब्रिक का उपयोग कर रहे हैं वॉशिंग के लिए तो आप ये जो क्रेडल वॉश है इसका उपयोग कर सकते हैं। इस वॉशिंग मशीन में क्रिसेंट मून ड्रम का उपयोग किया गया है। ये क्रिसेंट डिज़ाइन शेप है और ये वाटर कुशन क्रिएट करता है वॉशिंग के दौरान। इससे जो कपड़े हैं वो ड्रम में अटकते नहीं हैं और डैमेज भी नहीं होते हैं। और इस वॉशिंग मशीन में 3D वॉश सिस्टम है जिसमें 3 जेट्स का उपयोग किया जाता है। ये जो प्रोसेस है इससे जो कपड़े हैं वो पूरी तरीके से भीग जाते हैं जिससे आपको बढ़िया वॉश क्वालिटी मिलता है। तो दोस्तों जब कभी आप इस IFB सेनेटर वॉशिंग मशीन के बारे में सोचेंगे तो आपके दिमाग में एक शब्द आएगा बिगर। वो इसलिए क्योंकि ये जो वॉशिंग मशीन है इसमें आपको बहुत कुछ ज़्यादा मिलता है, वो भी कम दाम में। और क्योंकि इस वॉशिंग मशीन की कैपेसिटी ज़्यादा है, एक साइकिल में आप ज़्यादा कपड़े धो पाएंगे दूसरे वॉशिंग मशीन के कंपैरिजन में। दोस्तों ये जो प्रोडक्ट है आप फ्लिपकार्ट से खरीद सकते हैं। कीमत है 34,999 रुपीज़। काफ़ी जगहों पर आपको जो डिलीवरी है 1 दिन या 2 दिन में मिल जाएगी। डिलीवरी फ्री है और इंस्टॉलेशन भी फ्री है। और अगर आपको EMI ऑप्शंस के लिए जाना है तो वो ऑप्शंस भी अवेलेबल है। क्रेडिट कार्ड पर भी आप EMI ले सकते हैं, नो कॉस्ट EMI, और डेबिट कार्ड पर भी आप नो कॉस्ट EMI ले सकते हैं। इसके अलावा एक्सचेंज ऑफर्स, 10 डे इजी रिप्लेसमेंट, ब्रांड वारंटी और एक्सक्लूसिव बेनिफिट्स आपको फ्लिपकार्ट पर मिल सकता है, जहां से आप इस प्रोडक्ट को खरीद सकते हैं। उसका लिंक मैंने वीडियो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो दोस्तों ये IFB सेनेटर वॉशिंग मशीन आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और देखते रहिए।